काफी दिनों बाद आज मेरे पास छोटू से केक का ऑर्डर आया है बटर स्कॉच फ्लेवर का। और कस्टमर के इसमें क्या क्या डिमांड है, उन्हें मतलब केक के टॉप पर काफी सारे रोजेस चाहिए और कलर कॉम्बिनेशन केक का ऑरेंज और व्हाइट चाहिए। तो ठीक है, आज हम वैसा ही केक डेकोरेट करेंगे। मैंने कई कमेंट्स भी पढ़े थे कि दीदी आप 160 बहुत कम चार्ज कर रहे हो, हमारे एरिया में 300 का मिलता है। तो हाँ, अभी मैंने एक चीज नोटिस की थी कि मेरे पास कई कस्टमर ऐसे आए थे जिन्हें केक तो चाहिए था पर 300 का नहीं चाहिए था। हर किसी के पास नहीं होता है। सस्ता केक लेते हैं ना तो टेस्ट और डेकोरेशन दोनों ही अच्छी नहीं मिलती।